भाई जब ऋतिक रोशन का करियर नहीं चल रहा था तो फिर उसका करियर चलाने के लिए आए भाई दो जन, जिसे कहा जाता है इंटरनेट का जादू। एक तो भाई सही में जादू के साइज का है भाई, ये जादू ऐसा है कि तुम इसको बोरी में भर के अपने घर ले जा सकते हो। और दूसरा है जो हर चीज में जादू दिखाता है यार। और यही दो महान पुरुषों के बारे में हम बात करने वाले हैं, क्योंकि जब जब यूट्यूब के गलियारों में बवासीर बढ़ेगी तब तब हमको अपनी रोस्टिंग वीडियो बनाना पड़ेगी। तो चलो यार शुरू कर देते हैं। तो पहले तो भाई इंटरनेट एक ऐसी चीज है जिसने यार इसको स्टार बना दिया भाई। मतलब हम इतना घस गए भाई, इतना मेहनत कर करके थक गए भाई, हमारी एक वीडियो वायरल नहीं गई। मेरे को भाई इंस्टाग्राम पे तुम खुद बताओ, इतनी अच्छी अच्छी कंटेंट डाला मैंने भाई, एक वीडियो वायरल नहीं गई। और कहीं से आता है भाई ऋतिक रोशन का जादू। मेरे को तो लग रहा है कि लोग है ना, जब पहली बार स्पेसशिप में आए थे ना, तो भाई वो जादू तो चले गया था अपने घर और ये जादू यहाँ पे रह गया। और यार अभी एक और जादू है जिसका नाम है मिस्टर भाई। ये लौंडा हर चीज में जादू, और इसके लॉजिक सुन के तो भाई मेरे दिमाग के परखच्चे उड़ गए। भाई तूने सुना है कि एक मैजिशियन था जिसका शैडो से अलग चलने लगा था? भाई ये लौंडा हर चीज में जादू, और इसके लॉजिक सुन के तो भाई क्या ये अंगूठी भूतिया है? क्योंकि ये फैली हुई है। और भाई के लॉजिक तो भाई कुछ समझ में नहीं आ रहा भाई, दिमाग के पार जा रहे सब। तू तो आग लगाने में माहिर है। वीडियो भाई क्या लॉजिक नहीं कुछ समझ में आ रहा भाई। मिस्टर दक्ष नाम है इनका और इनके 10 मिलियन फॉलोअर्स है भाई। मतलब यार तुम लोग कौन सी चीज को भाई वायरल कर रहे हो भाई? कोई कचरे वाला वायरल हो जा रहा है, कोई कुछ कर के वायरल हो जा रहा है भाई। लेकिन हम लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं। जैसे इससे पहले भी भाई कच्चा बादाम और रानू मंडल चले थे, जैसे रातों रात आते वैसे रातों रात गायब हो जाते भाई। क्रिस का गाना सुने आप, क्रिस का गाना बजता है ना तो भाई मैं अपने कानों को बंद कर लेता हूँ रुई से, क्योंकि बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है यार। और इसके पहले वीडियोस देख लो यार तुम लोग, लॉजिक की पूरी भाई इसने धज्जे उड़ा के रखी की वीडियो देख के मैंने भी थोड़ा बहुत जादू सीख लिया है। जैसे मैं तुमको बताता हूँ 1 2 3 और देख लिया ना तुमने जादू, तो यार ऐसा ही जादू अपने इंस्टाग्राम अपने यूट्यूब के ऊपर कर दो। और सब्सक्राइब के बटन को जादू से मारो, या तुम जीभ से मारो या फिर दिमाग से मारो या कैसे भी मारो भाई, लेकिन सब्सक्राइब का बटन दब जाना चाहिए, क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है एक वीडियो को बनाने के लिए।